أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویورز آپ کو انٹروڈکشن ٹو لیگل سسٹم کے ایک اور لیکچر کے ساتھ آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں آج ہم ڈسکس کریں گے کانسٹیٹیوشنل کورٹس جو کہ لاسٹ لیکچر کا پارٹ ٹو ہوگا اس کے اندر ہم نے لاسٹ لیکچر کے اندر کافی کورٹ سسٹم کو ہم نے ڈسکس کیا تو آج اس کے پارٹ ٹو میں ہم کانسٹیٹیوشنل کورٹس کو ہم ڈسکس کریں گے تو لیکچر کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے میں اپنے تمام ویورز کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر رکھا ہے اور میری ویڈیوز کو وہ لائک بھی کرتے ہیں شیئر بھی کرتے ہیں اور ان تمام لوگوں کا بھی شکریہ ادا کروں گا جو اپنی دلچسپی کے سوالات کمنٹس کے اندر پوچھتے رہتے ہیں جن میں ساجد ہے رحمان ہے وقاص ہے اور بہت سارے لوگ ہیں جو کہ کمنٹس کے اندر اپنے سوالات پوچھتے رہتے ہیں یا میری حوصلہ افزائی کے لیے اپنے الفاظ کے ذریعے اپنا جذبات کا اظہار کرتے ہیں تو آپ لوگوں کا بھی شکریہ اور آپ کی حوصلہ افزائی میرے لیے قابل ستائش ہے تو ویورز آج ہمارا جو لیکچر ہوگا جو ڈیولپمنٹ آف لیگل سسٹم یا جو ڈیولپمنٹ ان یا کانسٹیٹیوشن یا کنسٹرکشن آف جوڈیشل سسٹم ان پاکستان ہے اس کے سلسلے کا دوسرا لیکچر ہوگا تو گزشتہ لیکچر کو تھوڑا سا میں تعارف کروا دوں گزشتہ لیکچر میں ہم نے ڈسکس کیا تھا سبارڈینیٹ کورٹس کو لوئر کورٹس کو یا ان عدالتوں کو جو کانسٹیٹیوشن کے علاوہ دیگر قوانین کے تحت مرض وجود میں آئی ہیں جن میں سول کوڈ آرڈیننس 1962 کے تحت سول ججز درجہ اول درجہ دوم درجہ سوم سینئر سول جج اور بعد میں جو اب جو ڈویژن ہوئی ہے اس میں سول ڈویژن آ گئی یا پھر جو اسپیشل کورٹس ہیں فیملی کورٹس ہیں اس میں گارڈین کورٹس ہیں رینٹ کی کورٹس ہیں بے شمار دیگر کورٹس ہیں اور اس کے اوپر ڈسٹرکٹ جج اور ایڈیشنل ڈسٹرکٹ جج اور اگر ہم کرمنل سائڈ پر بات کریں تو اس کو کوڈ آف کرمنل پروسیجر کے سیکشن 6 کے تحت دو عدالتیں قائم کی گئیں ایک کورٹ آف سیشن جو کہ سیشن جج اور ایڈیشنل سیشن جج اور اسسٹنٹ سیشن ججز کے اوپر مشتمل ہوتی ہے اور ایک کورٹ آف مجسٹریٹ جو کہ مجسٹریٹ آف دا فرسٹ کلاس مجسٹریٹ آف دا سیکنڈ کلاس مجسٹریٹ آف دا تھرڈ کلاس کے اوپر مشتمل ہوتی ہے اس کے علاوہ اسپیشل ججز بھی ہیں سیکشن 14 کے مطابق اور ایک سیکشن 30 مجسٹریٹ بھی ہے کوڈ آف کرمنل پروسیجر کی سیکشن 30 کے مطابق اور ان کے پاورز وغیرہ ہم نے ڈسکس کی تو آج ہمارا جو موضوع ہوگا وہ کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہے چونکہ سپریم لا آف دی لینڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کے مطابق جو عدالتیں قائم کی گئی ہیں آج ہم اس کے اوپر گفتگو کریں گے تو پہلے آپ کو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان کے اندر دو طرح کی عدالتیں قائم ہیں ایک وہ عدالتیں جو کانسٹیٹیوشن کی روشنی میں جو اسٹیبلش کی گئی ہیں حالانکہ جو سبارڈینیٹ کورٹس ہیں یا جو لوکل کورٹس ہیں لوئر کورٹس ہیں وہ بھی کانسٹیٹیوشن نے ہی اس کی اجازت دی ہے کہ آپ لوئر لیول کے اوپر کورٹ سسٹم کو اسٹیبلش کریں گے لیکن اس کے لیے ان عدالتوں کو اسٹیبلش کرنے کے لیے پھر اسپیسیفک لاز موجود ہیں ان قوانین کی موجودگی میں وہ ساری عدالتیں قائم کی گئی ہیں تو اس وجہ سے ان کو سبارڈینیٹ کورٹس ہم کہتے ہیں یا لوئر کورٹس کہتے ہیں یا اسپیشل کورٹس ہم کہہ سکتے ہیں تو جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس میں تین عدالتیں آئیں گی جو آج ہم ڈسکس کریں گے جو میجر جو کانسٹیٹیوشن نے جو جن عدالتوں کا اسپیسیفکلی بتا دیا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 نے بتا دیا وہ تین عدالتیں ہیں اس کے علاوہ اور بھی اسپیشل عدالتیں ہیں وہ بھی اس کا حصہ ہیں لیکن بیسیکلی پرماننٹ تین عدالتیں اس کو ڈسکس کر رہی ہیں اگر ہم کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 کی بات کریں تو اس کے آرٹیکل 175 کے مطابق پاکستان میں جوڈیشل سسٹم کو اوریجنیٹ کیا گیا اور اس سسٹم کے تحت بتایا گیا آرٹیکل 175 میں کہ پاکستان کے اندر ایک سپریم کورٹ آف پاکستان ہوگی ہائی کورٹس ہوں گی پروونشل لیول کے اوپر اور ایک فیڈریشن کورٹ ہوگی جو کہ بعد میں اسٹیبلش کی گئی تو ہم ون بائی ون ان عدالتوں کو دیکھیں گے تو سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں ہائی کورٹ کی
बेसिकली हाई कोर्ट की ओरिजिनेशन के बारे में भी आर्टिकल 175 ही बता रहा है। हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट का प्रोसीजर आर्टिकल 175 ए में दर्ज है। यहाँ से मैं बात स्टार्ट कर रहा हूँ कि हाई कोर्ट तो चलो इस्टेब्लिश होगी 175 के तहत, और उसको उससे मुतलका जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 192 से लेकर 202 तक, तो 175 आर्टिकल के तहत हाई कोर्ट्स का भी क्याम अमल में आया, और जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में आर्टिकल 192 से लेकर 203 तक प्रोविंशियल हाई कोर्ट्स के बारे में मुकम्मल कानून हमें फ्राहम कर दिया गया। आर्टिकल 192 से लेकर 203 तक इसके बारे में मुकम्मल कानून फ्राहम कर दिया गया। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि प्रोविंशियल हाई कोर्ट का क्या मीनिंग है या वो कौन कौन सी हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि प्रोविंशियल हाई कोर्ट्स की अगर हम बात करें तो पंजाब के अंदर लाहौर हाई कोर्ट, सिंध के अंदर सिंध हाई कोर्ट, बलूचिस्तान के अंदर बलूचिस्तान हाई कोर्ट, केपीके के अंदर केपीके हाई कोर्ट, और इस्लामाबाद के अंदर फेडरल हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के नाम से ये हाई कोर्ट है, और गिलगित बल्तिस्तान में भी एक बेंच इस्टेब्लिश किया गया है, गिलगित बल्तिस्तान हाई कोर्ट। तो ये प्रोविंशियल कैपिटल के ऊपर जो चारों हाई कोर्ट्स हैं वो, और एक इस्लामाबाद में जो फेडरल की नुमाइंदा हाई कोर्ट है वो, ये पांच हाई कोर्ट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के तहत जिनको ओरिजिनेट किया गया। आगे इनके बेंचेस हैं, आगे स्पेशल बेंचेस हैं। लाहौर हाई कोर्ट की बात अगर हम करें तो लाहौर हाई कोर्ट के बेंच मेन प्रिंसिपल सीट के ऊपर रावलपिंडी बेंच, मुल्तान बेंच और बहावलपुर बेंच, चार इसके बेंच हैं। इसी तरह सिंध हाई कोर्ट के भी तीन बेंच हैं, बाकी हाई कोर्ट्स के भी बेंच हैं। तो अब अगर हम डिस्कस करें कि जो नंबर ऑफ जजेस हैं हाई कोर्ट के वो कितने हैं, तो लाहौर हाई कोर्ट के जो नंबर ऑफ जजेस जो फिक्स्ड किए गए हैं लॉ के अंदर वो 60 हैं, सिंध हाई कोर्ट के 40 हैं, केपीके हाई कोर्ट के 20 हैं, और बलूचिस्तान हाई कोर्ट के 7 जजेस हैं। तो ये पांच हाई कोर्ट्स हैं, चारों प्रोविंशियल कैपिटल पर और एक इस्लामाबाद में, पांच हाई कोर्ट्स। इसके नंबर ऑफ जजेस भी मैंने आपको बता दिए, इनकी ज्यूरिडिक्शन के मामलात भी कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें बता दिए या कनेक्टेड लॉज ने हमें बता दिए, और इनका कॉग्निजेंस के मामलात भी हमें बता दिए गए। कॉग्निजेंस के बारे में कुछ मामलात के बारे में हमारा कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर की सेक्शन 194 क्रिमिनल केसेस की कॉग्निजेंस के बारे में भी हाई कोर्ट के हथियारात की बात करती है। लाहौर हाई कोर्ट रूल एंड ऑर्डर्स भी इस ज़िमन में वॉल्यूम मौजूद हैं, वो भी इसकी रहनुमाई करते हैं, इनके अख्तियारात की रहनुमाई करते हैं, इनकी जुडिक्शन की रहनुमाई करते हैं, इनकी कॉग्निजेंस की रहनुमाई करते हैं। दीगर कवानीन के साथ साथ कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स की भी जुडिक्शन हाई कोर्ट रखती हैं। खसूसन जो पाँच किस्म की रिट्स हैं वो आर्टिकल 199 के अंदर दर्ज कर दी गई हैं, वो बड़ी अहमियत की हामिल है हाई कोर्ट की पावर्स और उसकी जुडिक्शन के हवाले से। तो अगर हम बात करें कि इनकी जजेस की अपॉइंटमेंट का क्या तरीकाकार है, तो उसके सिलसिले में हमें आर्टिकल 175 ए हमारी रहनुमाई करता है, कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 175 ए आर्टिकल के मुताबिक जुडिशियल कमीशन अपॉइंट करेगा जजेस को। आर्टिकल 175 ए के मुताबिक तमाम जजेस, हाँ वो सुप्रीम कोर्ट के हैं, हाँ वो हाई कोर्ट्स के हैं, बेंचेस के हैं, तमाम जजेस को, अडहाक हैं जो भी जजेस हैं, उनको जुडिशियल कमीशन जो है वो अपॉइंट करेगा। वो एक बकायदा एक लंबा चौड़ा प्रोसीजर मौजूद है आर्टिकल 175 ए में, जहाँ पर हाई कोर्ट के जजेस के जुडिशियल कमीशन का भी, प्रोविंशियल हाई कोर्ट के जुडिशियल कमीशन का, फेडरल हाई कोर्ट के जुडिशियल कमीशन की कंपोजिशन और
सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजेस की अपॉइंटमेंट के लिए जो जुडिशियल कमीशन होगा उसकी कंपोजिशन और उसके जजेस और उसके इरकान के बारे में तफसीलन बता दिया गया है, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो लीड करेगा और उसके अलावा कुछ और जजेस मुश्तमिल होंगे। तो व्यूअर्स, जुडिशियल कमीशन अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 175A वो हाई कोर्ट के जजेस की नॉमिनेशन करेगा, फिर वो नॉमिनेशन के बाद वो नाम जाएंगे पार्लियामेंट्री कमेटी के पास, वहाँ से अप्रूवल होने के बाद फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान और वो उनको अपॉइंट करेगा। ये लाहौर हाई कोर्ट के जजेस की अपॉइंटमेंट का तरीकाकार है। जुडिक्शन के मामलात हमने वैसे डिस्कस कर लिए कि बहुत सारे मामलात ऐसे हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल मामलात हैं, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक उनके जो पावर्स हैं उनके मुताबिक अदालतें डील करती हैं। तो व्यूअर्स, अब हम प्रोविंशियल हाई कोर्ट के बाद या फेडरल हाई कोर्ट के बाद हम बात करेंगे फेडरल शरीयत कोर्ट की। फेडरल शरीयत कोर्ट के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 के आर्टिकल 203A से लेकर आर्टिकल 203J तक इसके कॉन्स्टिट्यूशन, इसके पर्पसेस, इसकी ज्यूरिडिक्शन, इसकी पावर्स और उससे रिलेटेड मुख्तलिफ किस्म के मामलों को इन आर्टिकल्स के अंदर डिस्कस किया गया है। अगर हम इसके जजेस की अपॉइंटमेंट की बात करें तो इसके जजेस को अपॉइंट करता है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ जुडिशियल कमीशन एंड पार्लियामेंट्री कमेटी, और इसके जो जजेस की तादाद होगी वो 8 जज होंगे, और जो उनमें से उलमा के साथ साथ जो जजेस होंगे वो रिटायर्ड जजेस होंगे, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जजेस होंगे। एक सल्टन क्राइटेरिया बयान कर दिया गया है और उसके साथ साथ उसके ऊपर उसके अंदर उलमा भी मौजूद हैं। तो फेडरल शरीयत कोर्ट का जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा वो चीफ जस्टिस ऑफ द फेडरल शरीयत कोर्ट होगा। इसके अलावा 3 उलमा होंगे और 4 इसमें जजेस होंगे। वो जज या वो अफराद जो जज बनने की सलाहियत रखते हों, या वो अफराद जो बतौर जज रिटायर हो चुके हों, या कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक या दीगर कवानीन के मुताबिक जो अख्तियारात दे दिए गए हैं अपॉइंटमेंट के हवाले से, तो ये फेडरल शरीयत ऑफ पाकिस्तान की कंपोजिशन है। इनका बेसिक फंक्शन ये है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 के अंदर कुछ आर्टिकल्स में ये बात वाज़े तौर पर दर्ज कर दी गई है कि मुल्क पाकिस्तान का निज़ाम इस्लामी कवानीन के ऊपर मबनी होगा और वहाँ पर एक इदारा, एक इंस्टीट्यूशन बनाया जाएगा जिसका काम होगा कि वो अदालतों को या वो लेजिस्लेटिव बॉडी को असूल रहनुमाई फ्राहम करेगा, प्रिंसिपल्स फ्राहम करेगा, कवानीन की इंडिकेशन करेगा जो इस्लाम के खिलाफ हैं, या अपनी सिफारशात मरतब करेंगे उन कवानीन को, उनको इस्लाम के मुताबिक बनाने के लिए वो सिफारशात मरतब की जाएंगी। तो ये इदारे मौजूद हैं। तो फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो बेसिक काम है वो कवानीन को देखना है, क्या कोई कानून एंटी इस्लाम तो नहीं है, अगर इस्लाम के खिलाफ है तो उसके ऊपर फेडरल शरीयत कोर्ट के पास पूरा हथियार है कि वो उस किस्म के कवानीन को कलदम तक करार दे सकते हैं या अपनी सजेशंस दे सकते हैं। तो शरीयत कोर्ट इस्लामी कवानीन के हवाले से अपना काम सर अंजाम देगी, जो मुल्क के अंदर कवानीन एग्जिस्ट करते हैं उनको देखना और उनको इस्लाम के असूलों के मुताबिक लाना इनका बेसिक काम है, और उसके मुताबिक फैसला जात करना इनका। कोई फरीक, कोई इंस्टीट्यूशन, कोई एप्लीकेशन देता है फेडरल शरीयत कोर्ट को कि ये कानून, ये मामला, ये रूल, ये रेगुलेशन, ये एंटी इस्लाम है, तो फेडरल शरीयत कोर्ट उसके ऊपर एक्ट अपॉन करेगी, उसको सुनेगी, उसको देखेगी, उसको ऑब्जर्व करेगी और अपनी सिफारशात मुरतब करेगी। और अगर फेडरल शरीयत कोर्ट कहती है कि ये मामला एंटी इस्लामिक है तो वो फिर कवानीन कालदम करार दिए जा सकते हैं। तो इस हवाले से, इस्लामिक मामलात के हवाले से, इस्लामिक लेजिस्लेशन के हवाले से फेडरल शरीयत कोर्ट का इंतहाई अहम किरदार है।
लेकिन इसके साथ साथ जो दीगर कवानीन आ जाते हैं जो पाकिस्तान में राइज हैं, हदूद के केसेस हैं, हदूद के केसेस के अलावा किसास के मामलात हैं, हल्ट के मामलात इसी में किसास में आ जाते हैं, कत्ल और हल्ट के मामलात किसास में आ जाते हैं, हदूद के केसेस में जिना के केसेस आ जाते हैं, जिना बिलजबर जो भी इसके मामलात हैं, फिर इसमें चोरी डकैती ये मामलात सारे इसके अंदर आ जाते हैं, शराब के मामलात आ जाते हैं, कज़फ के मामलात इसके अंदर आ जाते हैं, और जो कनेक्टेड मामलात हैं, जो इस्लामिक लेजिस्लेशन के मामलात हैं, जो हदूद आर्डिनेंस के तहत जो मामलात हैं वो आ जाते हैं, उनके खिलाफ जो अपील्स हैं वो भी फेडरल शरीयत कोर्ट इस्लामी असूलों के मुताबिक सुनती है और अपना फ़ैसला इस्लाम के असूलों के मुताबिक या कवानीन के मुताबिक फ़ैसला करती है। तो जो हदूद और किसास के जो केसेस हैं उनकी अपील भी फेडरल शरीयत कोर्ट में जाएगी, ना कि हाई कोर्ट में जाएगी, और फेडरल शरीयत कोर्ट के खिलाफ उसके फैसले के खिलाफ अपील सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक फेडरल शरीयत अपेलेट बेंच कायम किया जाएगा। तो वो फेडरल शरीयत अपेलेट बेंच उन मामलों को देखेगा जो इस्लामी मामलों होंगे। तो ये एक स्ट्रक्चर था फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। अब हम जो सबसे बड़ी अदालत है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो जैसा कि आइन का आर्टिकल 175, उसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और कुछ प्रोविंशियल हाई कोर्ट्स का क्याम अमल में लाया गया और इसके साथ फेडरल हाई कोर्ट का भी क्याम अमल में लाया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी मुख्तलिफ बेंचेस के ऊपर मुश्तमिल है। मेन इसकी सीट इस्लामाबाद में है, लाहौर में है, कराची में है और पेशावर में है। इसके जजेस की तादाद 17 है। इसकी अपॉइंटमेंट का तरीकाकार भी आर्टिकल 175A में मुकम्मल तौर पर दर्ज कर दिया गया है। आर्टिकल 175A के मुताबिक एक जुडिशल कमीशन कंपोज किया जाएगा जिसमें चीफ जस्टिस होगा, एक्स चीफ जस्टिस होगा, एग्जिस्टिंग जजेस होंगे, फेडरल मिनिस्टर होगा, पाकिस्तान बार काउंसिल का नुमाइंदा वगैरह होगा, फेडरल मिनिस्टर वगैरह होगा, अटॉर्नी जनरल होगा। तो इन लोगों के ऊपर मुश्तमिल एक कमेटी बनेगी, वो कमेटी अपॉइंट करेगी जजेस को। जब वो नॉमिनेट कर देगी फिर पार्लियामेंट्री कमेटी में वो नाम जाएंगे, पार्लियामेंट्री कमेटी जब उसको अप्रूव कर देगी तो फिर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की सेंक्शन के बाद वो अफराद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाकायदा जज बन जाएंगे और वो अपना हलफ ओथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के सामने लेंगे, और जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है वो अपना ओथ लेगा प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जो रिटायरमेंट की एज है वो 65 है, और जो बाकी जजेस होंगे सुप्रीम कोर्ट के उनकी रिटायरमेंट की एज 62 ईयर्स है। इसके अलावा एडहॉक जजेस को भी अपॉइंट किया जा सकता है, एक्टिंग चीफ जस्टिस, ये सारे मामलात आर्टिकल 176 से लेकर आर्टिकल 191 तक तमाम मामलात इसके अंदर बयान कर दिए गए हैं। और इसकी अगर हम पावर्स अख्तियारात की बात करें तो उसके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास कुछ मामलात में ओरिजिनल ज्यूडिक्शन है और कुछ मामलात में एपिलेट रिविजनल ज्यूडिक्शन भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास है, और कुछ मामलात में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो फंडामेंटल राइट्स से मुतल्लिक़ जो मामलात हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान डायरेक्ट उसके अंदर कॉग्निजेंस भी ले सकती है, सुबो मोटो के एक्शन के जरिए डायरेक्ट एक्शन सुप्रीम कोर्ट ले सकती है फंडामेंटल मैटर्स में। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कुछ मामलात में ओरिजिनल ज्यूडिक्शन भी मौजूद है जो कि आइन का आर्टिकल 184 इस ज़िमन में हमारी रहनुमाई करता है, जिसके मुताबिक अगर फेडरल गवर्नमेंट के मामलात हैं या प्रोविंशियल गवर्नमेंट के मामलात फेडरल गवर्नमेंट के साथ हैं, या फेडरल गवर्नमेंट के मामलात किसी प्रोविंशियल गवर्नमेंट के दरमियान है, या प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स के आपस के मामलात हैं, तो इन तमाम मामलात में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास ओरिजिनल ज्यूडिक्शन है।
सुप्रीम कोर्ट किसी भी फ्री की एप्लीकेशन के ऊपर उन मामलों की समाप्त करेगी और उसमें अपना जजमेंट या अपना फैसला प्रनाउंस कर देगी जो कि डिक्लेरेटरी नेचर का होगा। फिर कुछ मामलों में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास एडवाइजरी की पावर्स हैं कि जिसमें कोई भी इंस्टीट्यूशन, जिसमें प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी हो सकता है, कोई पार्लियामेंट हो सकती है, कोई भी हो सकता है इदारा, वो अगर सुप्रीम कोर्ट से रहनमाई किसी लॉ की इंटरप्रटेशन के लिए, कोई तजावीज़ के लिए कोई अगर लिखेगा तो सुप्रीम कोर्ट उसके ऊपर भी एक्ट अपान करेगी और अपनी एडवाइस देगी, एडवाइजरी पोजीशन के ऊपर काम करेगी। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास एपलेट जुडिक्शन की अंडर आर्टिकल 185 पावर्स हैं। अब एपलेट सूरत में हाई कोर्ट के फैसला जात के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जा सकता है, कुछ मामलों में, क्रिमिनल केसेस में भी, सिविल केसेस में भी और बाकी मामलों में भी, और कुछ मामलों में हाई कोर्ट के फैसलों के खिलाफ पहले सुप्रीम कोर्ट से परमिशन लेना पड़ती है कि अपील फाइल करने के लिए, जिसको लीव टू अपील कहा जाता है। तो पहले इजाज़त ली जाती है, फिर अपील फाइल होती है उसके अंदर। तो ये एपलेट जुडिक्शन, रिविजनल जुडिक्शन भी इसके अंदर है। इसके अलावा और बहुत सारे मामला सुप्रीम कोर्ट के पास आ जाते हैं। तो व्यूवर्स, हमने एपलेट जुडिक्शन डिस्कस कर ली, रिविजनल जुडिक्शन डिस्कस कर ली कि रिव्यू भी हो सकता है, और एडवाइजरी जुडिक्शन भी, इसके अलावा रिव्यू के मामला भी आ जाते हैं। हालांकि अभी हाल ही में एक केस के बारे में आपने सुना होगा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो रिव्यू के अंदर फैसले को चेंज कर दिया, जो काजी फाइज ईसा साहब वाला जो मामला था, नीचे अदालत ने कुछ अलग डिसीजन दिया। जब वो रिव्यू में गए तो रिव्यू में जो नीचे वाला जो फैसला था या जो पहला जो फैसला था उसके उल्ट फैसला दे दिया गया। तो रिव्यू के अख्तियार भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास मौजूद हैं। तो अगर हम बात करें कि इसकी कवानीन या इसके फैसलों की, रूल की वैलिडिटी की, तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो फैसला करेगी, जो कानून इस्टेब्लिश करेगी, जो मामलात इसमें लिखेगी, वो सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के ऊपर बाइंडिंग है। सबॉर्डिनेट कोर्ट्स में तमाम हाई कोर्ट्स आ जाती हैं और लोअर जुडिशरी आ जाती है अंडर आर्टिकल 189 आर्टिकल के मुताबिक। वो तमाम फैसला जात सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लोअर जुडिशरी के ऊपर या लोअर हाई कोर्ट्स के ऊपर या उसके सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के ऊपर बाइंडिंग है। तो व्यूअर्स, ये आज का हमारा कंप्लीट स्ट्रक्चर था जो कि फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, फेडरल अपीलेट बेंच सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट के ऊपर मबनी लेक्चर था, और लोअर जुडिशरी, सबॉर्डिनेट जुडिशरी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। तो अब इस लेक्चर में अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई कर दूंगा। और इसके अलावा मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।